मिस्टर रफत जी प्लीज़ पिकअप द कॉल। रफत बाबू आपका फ़ोन आया है, थोड़ी सी टाइम निकालकर फ़ोन को रिसीव करिए। रफत बाबू प्लीज़ पिकअप द कॉल। बहुत ही ज़रूरी बात करना है रफत जी, प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। प्लीज़ पिकअप द कॉल रफत जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल। थोड़ी सी टाइम निकालकर फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए रफत जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल।